दोस्तों हाल ही में ट्रेन नंबर 12,505 नॉर्थ ईस्ट एक्सप्रेस का डिरेलमेंट हुआ है। आइए समझने की कोशिश करते हैं कि किस तरीके से ये पूरा एक्सीडेंट हुआ है। दोस्तों लगभग 1.5 घंटे के डिले के साथ में ट्रेन आरा रेलवे स्टेशन से बक्सर के लिए निकलती है। दोस्तों ट्रेन अपनी पूरी 128 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से जो रघुनाथपुर रेलवे स्टेशन है उसका होम सिग्नल को क्रॉस कर रही होती है और जैसे ही ट्रेन रेलवे फाटक को क्रॉस करती है तो लोको पायलट महसूस करते हैं कि एक जोरदार वाइब्रेशन हुआ। लोको पायलट इतनी जल्दी कुछ समझ पाते तुरंत ही ट्रेन का जो एक्सीडेंट हो जाता है। दोस्तों बाद में पता चलता है कि ट्रेन का जो बीच का कोच है वो डिरेल्ड हो गया था, जिसकी वजह से जो ब्रेक पाइप है वो टूट जाता है, जिसके कारण जो पूरी ट्रेन का इम्पैक्ट है वो आगे की ओर हो जाता है, जिसकी वजह से जो पूरी ट्रेन है वो डिरेल्ड हो जाती है। दोस्तों एलएचवी कोचेस होने की वजह से यात्रियों की